आपने नोटिस किया होगा, अगर एक इंसान जम्हाई ले तो बाकी लोग भी लेने लगते हैं। लेकिन ऐसा क्यों होता है? तो देखो, जम्हाई लेना हमारे शरीर का एक नेचुरल प्रोसेस है। इसे कहते हैं जम्हाई प्रतिक्रिया। जब हम थके होते हैं या हमें नींद आती है, तब हमारा ब्रेन थोड़ा स्लो हो जाता है। जम्हाई लेने से ज़्यादा ऑक्सीजन मिलती है। कुछ साइंटिस्ट मानते हैं कि जम्हाई लेने से दिमाग ठंडा होता है और ब्रेन फिर से एक्टिव हो जाता है। सबसे इंटरेस्टिंग बात, जम्हाई संक्रामक होती है। किसी को भी जम्हाई लेते देख आपको भी आने लगती। मतलब जम्हाई सिर्फ नींद का संकेत नहीं, मतलब आपके ब्रेन का रीसेट बटन है। आपको जम्हाई आती है? कमेंट करें। अगली बार आपको जम्हाई आए तो समझ जाना। लाइक, सब्सक्राइब।